नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत टाइम्स टीवी। आइए रुख करते हैं आज की देश दुनिया की ताज़ा खबरों की तरफ। शादी में आ रहे युवक की ट्रेन से गिरकर दर्दनाक मौत बयाना। तहसील के थाना डांग निवासी एक युवक की आज सुबह ट्रेन से गिरकर मौत हो गई। जानकारी के अनुसार गुरुवार को सुबह कोटा से बयाना आते समय थाना डांग निवासी मृतक नेकराम पुत्र हुकम सिंह गुर्जर ट्रेन से नीचे गिर गया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। मृतक के भाई जनक गुर्जर ने बताया कि उसका भाई कोटा में ड्राइवर की जॉब करता था। मृतक युवक परिवार में शादी में शामिल होने आ रहा था, तभी बयाना स्टेशन पर ट्रेन से उतरते वक्त ट्रेन के नीचे आ जाने से मौत हो गई। मृतक की पहचान आधार कार्ड से की गई। मृतक के शव को CHC की मोर्चरी में रखवाया है एवं परिजनों के आने पर मृतक का पोस्टमार्टम कर शव परिजनों को सौंप दिया। हुकम सिंह जाति गुर्जर निवासी थाना डांग, जो कोटा से उधमपुर एक्सप्रेस में गाना आ रहा था, तो स्टेशन के पास रेल से उसकी मौत हो गई कटने से। उसकी मर्ग रिपोर्ट यहाँ पर दर्ज कराई थाने पर। सबका पोस्टमार्टम कराया, सब पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया गया।